एमए बाइक गुरु में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, ये एच एफ डिलक्स हीरो की बाइक का इंजन है। तो कई बार क्या होता है कि हम इंजन रिपेयर करवाते हैं या पुरानी गाड़ी का इंजन होता है, उसमें क्या होता है कि बाइक कई कुछ दूरी पर चलती है और ओवर हीट होने लग जाती है और अपने आप बंद हो जाती है बाइक गर्म होकर। या क्या होता है कि फ्रेंड्स, गर्म होने के बाद में हमें जो असेंबली की आवाज़ सुनाई देती है, पिस्टन पिन की आवाज़ सुनाई देती है। तो उसका रीज़न क्या होता है कि और फ्रेंड्स, हम चेक भी करवाते हैं तो मैकेनिक चेक करते हैं तो ऑयल पंप प्रॉपर वर्क करता है, ऑयल की सप्लाई अच्छी तरीके से हो रही होती है चेक करने पर। तो फ्रेंड्स, दिक्कत कहाँ पर आती है, जो हमारा जो क्रैंक का वेट होता है, जहाँ से ऑयल हमारी क्रैंक में जाता है, यहाँ से ऑयल इस वाले होल से होकर अंदर क्रैंक का जो वेट होता है, उससे हमारी जो क्रैंक की असेंबली होती है वहाँ पर ऑयल जाता है। इस तरीके से जैसे हमने ऑयल गेरा है इसमें, और जैसे क्रैंक घुमाएंगे वो नीचे चला जाएगा। इसको पूरा भर के आपको दिखाते हैं। तो इसमें क्या होता है कि फ्रेंड्स, जो क्रैंक का वेट होता है, जिसे हम रूटर भी बोल देते हैं, उसमें एक होल दिया होता है जो कि गाड़ी गर्म होने की वजह से जो अंदर गैस बनती है असेंबली में, वो फ्रेंड्स बाहर निकल जाए। यहाँ पर एक होल दिया होता है, आपको दिखाएंगे। ये यहाँ पर होल दे रखा है। तो ये कई बार चोक हो जाता है, यानी कि जाम हो जाता है, जिसकी वजह से हमारा जो जब रूटर घूमता है उस टाइम पर जो गैस बनती है वो निकलने के लिए ये होता है होल, जहाँ से गैस निकल जाए और ऑयल अंदर असेंबली में चला जाए, क्रैंक की कनेक्टिंग रोड में चला जाए। लेकिन ये जाम होने की वजह से क्या होता है कि अंदर गैस बन जाती है और हमारा जो ऑयल की सप्लाई है वो रुक जाती है। गैस बन जाएगी तो अंदर ऑयल जाएगा नहीं, ऑयल पंप प्रेशर पूरा लेगा लेकिन अंदर नहीं जाएगा, और पूरा ऑयल हमारे हेड में ऊपर रोकरों में जो टेपिट होते हैं वहाँ पर चला जाएगा। अंदर जो क्रैंक का जो कनेक्टिंग रोड है वहाँ पर ऑयल बहुत कम जाएगा। तो उस टाइम पर क्या करना है कि आपको रूटर खुलवाना है और ये जो होल है उसको क्लीन करवाना है, बस यही दिक्कत होती है। तो फ्रेंड्स, इसी तो गाइस, ऐसी ही जानकारी आपके पास मिलती रहे इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।